वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू। इस वीडियो में जो हम चर्चा करने वाले हैं वो है तेलंगाना राज्य के बारे में कि तेलंगाना राज्य से जुड़ी हुई कितनी सारी करंट अफेयर की जो पॉइंट्स हैं जो हमारी एनटीपीसी, आरआरबी, बैंक, इन सब एग्जाम्स के लिए ज़रूरी है। तो चलो शुरू करते हैं इसके ऊपर। देखिए, पहली बात अगर हम बात करें तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है, वो है चंद्रशेखर राव। पार्टी कौन सी है? पार्टी है टीआरएस, तेलंगाना राष्ट्र समिति। तेलुगु देशम पार्टी किसकी थी ये मुझे आप कमेंट में लिख कर बताइए, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूँ पिछले वीडियो में। आगे अगर हम बात करें तो गवर्नर है यहाँ की तमिलसाई सुंदरराजन। अभी अभी अपॉइंट हुई है, बिल्कुल नहीं है सुंदरराजन। और इसके अलावा कई और गवर्नर भी नए अपॉइंट हुए हैं, जैसे कि जयदीप धनखड़ की अगर बात करें तो वेस्ट बंगाल के हैं। आर एन रवि के अगर बात करें, आर एन रवि तो वह नागालैंड के हैं। रमेश बेस की अगर बात करें वो त्रिपुरा के हैं। लालजी टंडन मध्य प्रदेश के बनाए गए हैं। इसके अलावा आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की बनाई गई हैं। फागू चौहान बिहार के बनाए गए हैं। तो ये सारे पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं, इनको आप एक कॉपी में लिख लीजिए और लगातार रिवाइज करते रहिए, आसानी से आपको याद हो जाएंगे ये क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। अगर यहाँ की लैंग्वेज की बात करें ऑफिशियल, तो वो है तेलुगु लैंग्वेज। यहाँ पर काफ़ी यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज जो तेलुगु है। भारत का पहला ब्लॉकचेन डिस्ट्रिक्ट जो है वो है हैदराबाद। इंडिया का पहला ब्लॉकचेन जो डिस्ट्रिक्ट है वो है हैदराबाद। इसके अलावा भारत का पहला डॉग पार्क कहाँ खुला है? वो भी हैदराबाद में खुला है। फर्स्ट प्राइवेट सेक्टर की यूनिट मतलब प्राइवेट सेक्टर के अंतर्गत अनमैन्ड एरियल व्हीकल, मतलब अनमैन्ड का मतलब क्या है कि बिना किसी ह्यूमन पायलट के किसी रोबोट को जैसे उड़ाया जाता है, तो अनमैन्ड एरियल व्हीकल की जो प्राइवेट सेक्टर की जो पहली मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोली गई है वो भी हैदराबाद में खोली गई है। फर्स्ट आइकिया स्टोर, आइकिया एक स्वीडन की कंपनी है जो कि फर्नीचर वगैरह बनाती है, तो उसकी जो ये पहला भारत में जो स्टोर खोला गया है वो खोला गया है हैदराबाद में। डीटेफ, तेलंगाना सरकार ने एक जो लोग नौकरियां जो कर रहे हैं उनके लिए एक नया पोर्टल शुरू किया है जिसका नाम है डीट, डिजिटल एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफ तेलंगाना। आगे बात करते हैं तो यहाँ पर जो कुछ चीज़ें हैं, ऑपरेशन स्माइल हैदराबाद पुलिस ने लॉन्च किया था। ऑपरेशन स्माइल का मतलब ये था कि उन सब बच्चों को छुड़ाया गया इस ऑपरेशन के अंतर्गत जो एक तरह से उनसे बाल श्रम करवाया जा रहा था, है ना, चाइल्ड लेबर करवाया जा रहा था, उनसे मुक्ति दिलाई गई। और हमको पता है कि जो आर्टिकल 24 है हमारे संविधान का, वो कहता है कि बाल श्रम जो है वो एक तरह से इलीगल है। पिंक टॉयलेट बनाए गए महिलाओं के लिए, ये बनाए गए ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपैलिटी के द्वारा। ध्यान रखना, पिंक टॉयलेट जो है ग्रेटर हैदराबाद के द्वारा बनाए गए। सीताराम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट, एक नदी है गोदावरी, मैंने कल भी जो हमारा पुराना जो वीडियो था आंध्र प्रदेश का उसके अंदर हमने चर्चा करी थी। एक प्रोजेक्ट था पोलावरम प्रोजेक्ट जो कि गोदावरी नदी के ऊपर बनाया गया था। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है सीताराम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट है, ये बनाया गया है, ये भी गोदावरी नदी को बनाया गया है, लेकिन यह है तेलंगाना में। तो यहाँ पर पोलावरम जो प्रोजेक्ट है वो है आपका आंध्र प्रदेश में। सीताराम लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट ये है तेलंगाना में। कालेश्वरम प्रोजेक्ट ये भी तेलंगाना में है। तो दोनों ध्यान रखना, आप एकदम ज्योग्राफी और आपका करंट अफेयर मिक्स करके क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से। पायलट प्रोजेक्ट, पायलट प्रोजेक्ट का अर्थ क्या है? देखिए, वो सारा स्थान जहाँ पर व्यक्तियों का पहुंचना थोड़ा मुश्किल है, जैसे कि कोई पहाड़ी इलाका है, वहाँ पर कोई बीमार पड़ गया है तो उसको इतनी जल्दी से हम मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध नहीं करवा सकते हैं। तो पायलट प्रोजेक्ट के अंदर क्या है कि ऐसी जगहों पर जहाँ पर थोड़ा पहुँचने में टाइम लग जाए सुविधाओं का, वहाँ ड्रोन के माध्यम से मेडिसिन भेजी जाएगी। तो मेडिसिन फ्रॉम स्काई, इसको नाम दिया गया है पायलट प्रोजेक्ट, यानी दुर्गम स्थानों पर मेडिसिन पहुँचाना ड्रोन के माध्यम से। तो पायलट प्रोजेक्ट ये है, तेलंगाना ने शुरू किया है। वन नेशन वन राशन कार्ड, इसके बारे में बात कर चुके हैं कि एक देश का एक राशन कार्ड हो। इसके लिए एक ट्रायल अभी चल रहा है 4 राज्यों में। तो उन चारों के नाम आप मुझे लिख कर बताइए। एक तो तेलंगाना है ही, आंध्र प्रदेश वाला जो वीडियो था उसमें मैंने बता दिया है आपको 4 राज्य कौन कौन से हैं, तो कमेंट करके बताइए कौन कौन से हैं वो। भारत का पहला प्राइवेट स्पेस साइंस पार्क खुलेगा हैदराबाद में, ये आपका ध्यान रखना है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है स्टैटिक। आगे अगर बढ़े हो तो ये कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। पहली आपकी लेबोरेटरी मीट प्रोजेक्ट जो है वो हैदराबाद में खुलेगी। ट्रस्टीज़ की जो मीटिंग हुई है, सेंट्रल बोर्ड के जो ट्रस्टीज़ उनकी मीटिंग हैदराबाद में हुई है। पहला स्पेस म्यूजियम जो खुलेगा वो भी हैदराबाद में खुलेगा। सरल इंडेक्स, देखिए रूफ टॉप जो प्लांट लगाए जाते हैं, ठीक है, रूफ टॉप जो आपका सोलर इस्टेब्लिश किया जाता है उसकी एक इंडेक्स निकाली गई है जिसका नाम है सरल, ठीक है। ये लॉन्च करी है पावर एंड आपका जो, जैसे कि पावर जो इंडस्ट्री है हमारी, पावर जो मिनिस्ट्री है, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी और पावर जो मिनिस्ट्री है जिसके मंत्री हैं आर के सिंह। तो आर के सिंह ने ये लॉन्च करा है अभी सरल। इसके अंदर जो पहला स्थान मिला है वो मिला है कर्नाटका को, और दूसरा स्थान जो मिला है वो मिला है तेलंगाना को। तो ये आप ध्यान रखना। आखिरी जो हमारा पॉइंट वो है
कि यूनाइटेड नेशन जो है वो इक्वेटर प्राइज़ देता है, और ये जो इक्वेटर प्राइज़ है भारत के एक एनजीओ जो कि तेलंगाना का जो एनजीओ है जिसका नाम है डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी को दिया गया है। तो ये सारी बात आपको ध्यान रखनी है। इसका पीडीएफ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से ले सकते हैं। थैंक यू, और इसी तरह वीडियो को देखते रहिए, पढ़ते रहिए लगातार, और अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर सकते हैं। शुक्रिया।